दो दो चार चार ले जा सिरसी को साथ में। ये दो वाली नन्नी जैसी करनी वैसी भरनी। हम देखिए धर्राएं काट रही है। ओम थो ले भैया ओम थो। ये दो वाली नन्नी और तीन वाली ले लो। गोल्ड टूटेगी ना के देखो पिलाई बोर्ड की है। अच्छा चलेगी भी आसान, टूटेगी भी ना, चोट भी ना लगेगी। 3 रुपए की और 3 बातों में अच्छी। और खुश हो जाए चच्ची कहाँ सलाई बच्ची। बात बता रही हूँ सच्ची तो गलवानियाँ हंस रही इकट्ठी। क्या नाम है लल्ली तेरा? अरे लल्ली अब तू साथ आई है इकल्ली। तेरी अम्मा सुनागी ना तो उल्ली पल्ली पैसे लिया जल्दी। कौन है? ये तो बोल ना रही बिल्कुल कतई भी। क्या नाम है इसका? मनीषा। मनीषा? बड़ा जाड़ा भैया क्या ठिकाना। अल्लाह हम भी तेरे हैं, मन्ने के ताई और बतेरे हैं। या इलाही। और निकालूं इसमें से? अरे भैया करनी पड़े बातें, ना बच्चे धोरे ना आते, फिर बुढ़िया गया तुम ना कमाते। और मैं रखूं बुढ़िया को राजी, जब रोटी मिले ताजी, जरा सी हो जा नाराजी तो खानी पड़ जा बासी। अरे ना तुमने पैसे ना धरे, क्या कर रहे हैं घर परे परे? गेहूं ना फूट जा तो खा लो। पूरी फैन करी। आज लल्ली मोखा तुलाला सौका। 2 वाली ले लोगे दे दूंगा अच्छी। जाओ तुम्हें क्या करें। या अल्लाह हम भी तेरे हैं। ये 2-2 किएंगे और ये 3-3 किएंगे, 4 किए और ये 5 की। ये गोल वाली ले लो, मजबूत है, टूटेगी ना पक्की। ये टूटेगी बिकेगी जो ना, बहुत दिनों चल जाएगा। ये टक्कर मार दे में तोड़ दे 2 वाली के। टक्कर मारेंगे जब वैसे न टूटेगी ये भी। ये वो थोड़ी है फुकना घर में ना घुसना, रास्ते में फूट जाना, खून लग के धूप लग के। आज ये आगे लल्ला मोखा तुराला सौका। मैं दिया अपनी बुढ़िया को धोखा। और क्या करता साथ लिए फिरता।